चिंटू एक गरीब मगर ईमानदार लड़का था। वह रोज स्कूल के बाद एक दुकान पर काम करता था। एक दिन उसे सड़क पर एक चमचमाता पर्स मिला। जब उसने खोला तो उसमें बहुत सारे पैसे और एक पहचान पत्र था। वह पहचान पत्र के पते पर गया और पर्स के मालिक को ढूंढ निकाला। वह आदमी बहुत अमीर था। उसने चिंटू की ईमानदारी देखकर उसे गले लगा लिया और इनाम में उसे पैसे देने लगा। लेकिन चिंटू ने कहा, मुझे इनाम नहीं चाहिए, बस आपका पर्स लौटाना मेरा फर्ज था। दोस्तों, आपको अपनी माँ की कसम है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फिर उस आदमी को चिंटू की ईमानदारी बहुत पसंद आई। उसने उसकी पढ़ाई का पूरा खर्च उठाने का फैसला किया। चिंटू की मेहनत और ईमानदारी ने उसे एक दिन बड़ा अफसर बना दिया।